बस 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 बस, रिलैक्स। बस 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 बस। बस एक बार हो, एक बार हो। काफी रिलैक्स लग रहा है। जो यहाँ दर्द होता था ना उसमें फर्क। हेलो एवरीवन, आई एम केयर फैक्टर डॉक्टर बजरंग। सी इज माय पेशेंट। क्या नाम है आपका माता जी? पूजा शर्मा। जी, कहाँ से हैं आप? मैं गोविंदपुरम से हूँ। जी, क्या प्रॉब्लम हो रही है आपको बताएंगे। मुझे ये था कि एक तो इस हाथ में बहुत दर्द रहता था मेरे, एक दर्द इस हाथ में दर्द बहुत रहता है। बहुत ज्यादा दर्द। और जब मैं जैसे बेड से उठती थी तो मुझसे उठा नहीं जाता था, मतलब बहुत ज्यादा दर्द। और एकदम सीधे खड़े नहीं हो पा रही मैं, बिल्कुल ऐसे। अच्छा, सीधे खड़े भी नहीं हो रहे? हाँ बिल्कुल। वो चक्कर वगैरह? चक्कर आना, और जैसे कि पकड़ पकड़ के चलती थी। पकड़ पकड़ के चलते हो मतलब? हाँ, पकड़ पकड़ के चलती। ओके। ये हालत है। मतलब मैं अगर जाऊं बाथरूम में भी जाऊं तो मुझे बैठने में भी दिक्कत होती है, उठने में भी दिक्कत होती है। अब से पहले ट्रीटमेंट क्या लिया है, थोड़ा सा वो बताएंगे। मैंने फिजियोथेरेपी भी कराई है और ये आयुर्वेदिक इलाज भी लिया है, जी। बट वो मतलब रिलीफ नहीं मिला? इनको रिलीफ नहीं मिल पा रहा अभी तक? कोई रिलीफ नहीं मिला? मैं पहली बार आई हूँ आपके पास। ओके ओके, अभी कोई रिलीफ नहीं मिल पाया। ना। चलो अभी देखते हैं इनको क्या फीडबैक मिलता है, ठीक है। हेलो एवरीवन, अभी इनको देखते हैं इनको क्या प्रॉब्लम है। देखिएगा, इनको पहली चीज क्या है कि आप देख सकते हैं एक तो कर्व आ रहा है, ठीक है। लिटिल बैड लेफ्ट साइड को जो है टर्न हुआ है। इसके बाद आप देख सकते हैं L1 में जो है थोड़ा फ्रैक्चर टाइप का इनको थोड़ा शो कर रहा है। इसके कारण ये क्या है कि पूरी तरीके से बैठ भी नहीं पाती है और ना ही सीधा स्ट्रेट लेट पाती है उसकी वजह से। और ये देख सकते हैं, आपको दिख रहा है आपको, देखो ये L1 देखेंगे आप, यहाँ पे छोटा हो गया है वर्टिब्रा। अब इनका क्या है कि वो काफी टाइम गिरने के कारण क्या है ना इनको कि जैसे फ्रैक्चर टाइप का शो हुआ था तो वो धीरे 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 क्या है कि बोन थोड़ा थोड़ा अपनी जगह अपनी एडजस्ट हो रहा है। लेकिन ये पेन के कारण थोड़ा सा अपसेट जैसे हुआ, इसको हम एडजस्ट करते हैं। देखते हैं इनको भी क्या फीडबैक मिलता है। पेशेंट इसी कंडीशन में रहता है, सीधे लेटने में प्रॉब्लम होता है ना बहुत ज्यादा, ये सीधी भी नहीं हो पाती है। अभी इनको देखेंगे धीरे धीरे क्या फीडबैक मिलता है। ओके, अभी देखते हैं इनको क्या फीडबैक मिलता है। थोड़ा सा जिस बाल पेट केयर करते हैं इनका देखते हैं। तो यहाँ से प्रॉब्लम है इनको सर्वाइकल का, ये भी आता है अंदर सर में, ऐसे हैवीनेस होता है। C1 C2 शिफ्टेड हुए हैं। ये सर्वाइकल जंक्शन 5-6 का है। हाथ में भी आता है ना? हाँ, मैं 2 किलो वजन भी नहीं उठा पाती हूँ, ओके, कमर ओके। तक जोर आता है। चलो देखते हैं। ये पाल्पिटेशन हम इनका ऐसे टेढ़ा ही करना पड़ेगा क्योंकि ये सीधा नहीं हो पाते हैं ये पेशेंट। और जो इनको देखेंगे थोड़ा सा ये भी इशू है ना, पेन ये। और उसके बाद जैसे हम चेक कर रहे हैं इनको, ये भी प्रॉब्लम है। और थोड़ा ये भी प्रॉब्लम है। ये फ्रैक्चर हुआ थोड़ा, ऐसे लेके हिप से लेके लेग में पेन आता है ना। जब सीधा लेटते हो तो यहाँ से पेन आता है ना ये। हाँ, और नीचे तक जाता है। ऐसे नीचे तक। ओके, अभी देखते हैं इनको क्या फीडबैक मिलता है। सारा दर्द होता है। ओके ओके, लूज छोड़ेंगे, ऐसे लेटे रहो अभी आप। लूज छोड़ो, लूज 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 लूज। बस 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 बस, रिलैक्स। बस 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 बस, रिलैक्स। यहाँ से पकड़ो, यहाँ से पकड़ना है। रिलैक्स। बस बस बस, ऐसे हो जाओ, ऐसे पकड़ो नीचे। लूज छोड़ो, लूज। बस बस बस, रिलैक्स रिलैक्स। दूसरी साइड टर्न लेंगे, आराम से घूमो। बस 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 बस, नीचे नीचे। बस एक बार हो, एक बार हो। बस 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 बस, रिलैक्स रिलैक्स। बस सीधे लेटो आराम से। बस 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 बस। रिलैक्स। आप मत उठाएंगे, हाथ मत उठाओ। दोबारा से लूज छोड़ो, लूज। एक बार और। रिलैक्स। लोग देख सकते पेशेंट आराम से रिलैक्स लेटा हुआ है। सीधे लेट गए ना आप आराम से, ठीक है ना। अब आराम से देख सकते हैं आप, सीधे स्ट्रेट लेट चुके हैं। पहले से लेटा जा रहा था ना आपसे? पहले नहीं लेटा जा रहा था। अब आराम से लेट रहे हो? हाँ, अब दर्द भी नहीं हो रहा है। सर में दर्द कैसा है? फर्क। ठीक है, साइड से एक करवट लेके खड़े होंगे आराम से। उधर नहीं खड़े होते, देखो पोजीशन कैसे ले रहे हैं। चलो आराम से आराम से,
वेरी गुड वेरी गुड। बस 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 बस, ये छोड़ो, बस तू छोड़ो लूज। खड़े जाएंगे साइड से आराम से। वेरी गुड बस बस, थोड़ा सा आगे चलें, थोड़ा सा, बस बस बस, रिलैक्स। चलो थोड़ा सा घूमेंगे, अभी वॉक कीजिए, थोड़ा चल के देखें कैसा लग रहा है। चलेंगे। अब कैसा लग रहा है आपको, पहले से ही बताओ फर्स्ट डे से। फर्क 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 काफी काफी रिलैक्स लग रहा है। जो यहाँ दर्द होता था ना, उसमें फर्क है। ठीक है, अगर 100 की बात करें कितनी परसेंट ठीक लग रहा है? 50%, 20%, 80%? 50 लग रहा है कम से 50। विदाउट मेडिसिन था, कोई दवाई नहीं दिया ना आपको? कम। कुछ नहीं। जिनको ऐसी प्रॉब्लम है, क्या संदेश देना चाहते हैं आप उनको? वो आपके पास आया, मुझे तो काफी रिलीफ लगा आपके पास। ओके, आज पहला दिन है भैया। चलो अच्छा लगा। सर वगैरह में दर्द तो नहीं है? नहीं, मेरे बेटे ने देखा आपका यूट्यूब पे, मुझे यहाँ का, मम्मी आप जाओ, आपको आराम मिलेगा। ठीक है, ठीक है। आपका ये वीडियो अपलोड कर सकते हैं यूट्यूब के लिए? हाँ, थैंक यू।